सबक देगी नानी। उठ गए बच्चे अब तो हम सुनेंगे नानी के संग। उठ गए बच्चे अब तो हम सुनेंगे नानी के संग। सच्ची जुबानी दिल को लुभानी नानी की कहानी। प्यारी सी वाणी में प्यारी कहानी सबक देगी नानी। संभल के खेलना बच्चों। रोहन, वो कैक्टस मत छूना। नानी, तुम्हें कितनी बार समझाया कि कैक्टस को नहीं छूना। चलो यहाँ आओ बच्चों। कोई बात नहीं रोहन, मैं इस पर हल्दी लगा दूंगी, चोट ठीक हो जाएगी। रिया, जरा हल्दी ले आना। हाँ बच्चों, आज का सबक है कि हमें अपने मम्मी पापा और घर के बड़ों का कहना हमेशा मानना चाहिए। जो बच्चे बड़ों की बात नहीं मानते हैं वो हमेशा मुश्किल में पड़ जाते हैं, क्योंकि हमारे बड़े हमारे भले के लिए ही बोलते हैं। कहानी सुनाकर समझाओ ना नानी। ठीक है। गौरजी हाथी तो तुम्हें याद है ना? हाँ। गौरजी, अपना टिफिन फिनिश करना और घर आने में देरी मत करना। मुझे मालूम है तुम्हें पानी में खेलना बहुत पसंद है। बेटा, तुम्हारे स्कूल के पीछे जो नदी है ना, उसमें तो बिल्कुल मत जाना। तुम समझ गए ना? मम्मी, भला मेरे जैसे हाथी से कोई पंगा ले सकता है क्या? गौरजी नाम है मेरा। एक बात याद रखना बेटा, इस दुनिया में और भी ऐसे जानवर हैं जो तुमसे ज्यादा ताकतवर हैं, समझे? ओके पापा, मैं समझ गया। बाय मम्मी, बाय पापा। मैं हूँ गौरजी सबका यार, सब करते हैं मुझसे प्यार। चलता हूँ अपनी राह पर, सुनता नहीं किसी की, करता हूँ अपने मन की, ना कोई डर ना फिक्र। मेरे अच्छे दोस्त चार, करते हैं सब मुझसे प्यार, पर जाते हैं सब गिर पड़े। हम सब है शक्तिशाली, चाल हमारी मत वाली, उड़ते हैं आसमान पर। ला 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 ला, ला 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 ला, ला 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 ला, ला ला ला। हम हैं यारों के यार, करते हैं सबसे प्यार, चलते हैं अपनी राह पर, ना कोई डर ना फिक्र। चलो चलो फ्रेंड्स, नदी में नहाते हैं। नहीं यार, मैं तो घर जा रहा हूँ। मैं भी। डीजे, तुम चलो, ये सब तो डरपोक हैं। पर मैं नहाऊंगा नहीं, मुझे डर लगता है नदी में जाने से। गौरजी, और वो भी अकेले। आज मजा आएगा। मैगी नाम है मेरा। मैगी। गौरजी। मैगी। कम ऑन बॉयज। गौरजी। डीजे बचाओ। अरे डीजे, कहाँ जा रहे हो?
आज तो तुम बच गए गॉर्जी, लेकिन मैं फिर आऊंगी, गॉर्जी, मैं फिर आऊंगी। सॉरी पापा, अब मैं हमेशा आपकी और मम्मी की बात मानूंगा। हाँ, कोई बात नहीं। वो तो अच्छा हुआ कि डीजे मुझे बुला कर ले आया। मुझे तो लगा कि डीजे डर कर भाग गया। थैंक्स डीजे। समझ गया नानी। बहुत अच्छे। तो घर के बड़े जो बोलते हैं हमारे अच्छे के लिए ही बोलते हैं। तो बच्चों ने आज का सबक सीख लिया।